सिलीगुड़ी मेट्रोपॉलिटन पुलिस की स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और भक्तिनगर थाना की पुलिस ने गुरुवार देर रात सेवक रोड पर संयुक्त अभियान चलाकर नशीले टैबलेट और प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ 2 आरोपियों को किया गिरफ्तार। गिरफ्तार आरोपियों के नाम रॉनी घोष और संतोष महतो हैं। दोनों सिलीगुड़ी नगर निगम के 40 नंबर वार्ड के निवासी है। बताया जा रहा है कि रॉनी और संतोष दोनों कई महीनों से इस तरह के धंधे में लिप्त थे। दोनों स्कूटी लेकर शहर के विभिन्न जगहों पर मादक पदार्थ की डिलीवरी कर रहे थे, जिसकी भनक एसओजी को लग गई। जिसके बाद एसओजी ने भक्तिनगर थाना की पुलिस की मदद से बीती रात स्कूटी लेकर सेवक रोड पर मादक पदार्थ डिलीवरी करने पहुंचे दोनों आरोपियों को पकड़ लिया। जब दोनों की तलाशी ली तो भारी मात्रा में नशीले टैबलेट और प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद हुआ, जिसके बाद दोनों को एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया गया। शुक्रवार को दोनों आरोपियों को भक्तिनगर थाना की पुलिस ने जलपाईगुड़ी अदालत में पेश किया है। 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।